आपने देखा होगा जब कोई उबासी लेता है तो उसके साथ मौजूद व्यक्ति भी उबासी लेता है। क्या उबासी संक्रामक होती है? आइए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। एनिमल बिहेवियर नाम के जर्नल में गैलेप ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया, जमाई हमारे दिमाग और शरीर के बीच होने वाली क्रियाशील प्रतिक्रिया है। इससे शरीर खुद को आराम देता है। वहीं दूसरे को उबासी लेते देखकर हमारा दिमाग भी रिएक्टिव हो जाता है, जो हमारे शरीर को संदेश भेजता है और हम तुरंत जमाई लेने लगते हैं। साइंस के मुताबिक जब हमारे शरीर का तापमान ज्यादा हो जाता है तो शरीर को ठंडा करने और तापमान का संतुलन बनाने के लिए जमाई आती है।